घरों में होती हैं। तो खैर यहाँ पे मैंने तवे को थोड़ा सा ऑयल के साथ ग्रीस किया और उसके बाद मैंने रख दिया लो फ्लेम पे। पहले तवे को आपने फुल गर्म करना है, उसके बाद आपने लो फ्लेम पे इसको 5 मिनट कवर करना है। अगर आप ज़्यादा देर करेंगे ना तो ब्रेड नीचे से जल जाएगी। या फिर इसको आप माइक्रोवेव भी कर सकते हैं क्योंकि हमने चीज़ को ही मेल्ट करना है। तो 5 मिनट के लिए मैंने लो फ्लेम पे रखा, बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो स्टीम में हमारी चीज़ जो थी ना वो मेल्ट हो चुकी थी और नीचे से भी बड़ा गोल्डन सा कलर आ गया था। ये देखें, जैसे कि आप देख सकते हैं। अभी मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह से कितने ज़बरदस्त से होममेड पिज़्ज़ा तैयार हो गया और ये कितनी जल्दी बन गया है। इसके लिए आपको कोई भी झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ चिकन